हाँ जी, बताएंगे क्या प्रॉब्लम है आपको? ये प्रॉब्लम है मेरा, पाँव में घुटने में दर्द है 5 साल से। 5 से 5.5 महीना हो गया। घुटने में दर्द है और पूरा बॉडी में मेरा दर्द है आज 10 साल से। और ये जो दो जगह है ना, ये दो जगह में हम पाँव उठा के पैंट नहीं पहन सकते। अच्छा। पाँव उठा एक जोन का सहारा लगता, तब वो पैंट पिना के देता मुझे, अच्छा, तब मैं पैंट पहन सकता हूँ। ये हुआ 10-12 साल से, ये पाँव का ही दो साइड का। क्या नाम ये है आपका? मोहम्मद इदरीस, मोहम्मद इद्रिस। कहाँ से आया आप? ढाका बांग्लादेश। ढाका, बांग्लादेश। कैसे पता चला आपको डॉक्टर रजनीश के बारे में? आपका नेट में देखा था मैं। नेट में देखा था आपने? ओके। अभी आपने ट्रीटमेंट लिया है यहाँ पे? हाँ, एक तो ट्रीटमेंट लिया, मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। एक सेटिंग लिया आपने? हाँ, एक सेटिंग लिया। कितना परसेंट फ़ायदा लग रहा है आपको? हाँ, बहुत, ऐसे 25% फ़ायदा हुआ। ये फर्स्ट सेटिंग था आपका? हाँ, ओके। वो मैं बाथरूम में बैठ नहीं सकता था, आज मैं आपका ये बाथरूम में बैठ गया आराम से, तो इंग्लिश बाथरूम लगता मेरा। ओके, आज आप इंडियन टॉयलेट पे बैठे हैं? हाँ, इंडियन टॉयलेट में बैठे ओके जी। ओके। बैठ के पढ़ता हूँ। ओके। नमाज जाके खड़ा होकर पढ़ता था, अभी बैठ के पढ़ रहा हूँ 5 साल से। ओके। यहाँ पेन है सर? हाँ, बहुत पेन। बहुत पेन है? हाँ, इस पार्ट पे सर? कम। कम है। है सर? और ऊपर लिए थोड़ा। हाँ, यहाँ इधर। पेन है? हाँ, इधर है। हाँ, इधर बहुत है। ये L4 का एरिया है इनका। L4, 5 और H1। 5 और H1 में कम्प्रेशन ज़्यादा है इनका। ये पेन रेडिएट होता है लेग में भी क्या? हाँ, लेग में पेन आता है आपका? हाँ, पूरा बदन दर्द डेली। 25 साल से दवा खाते हैं इनके लिए। 25 साल से दवा खाते हैं। ठीक है जी। खड़ा हो नहीं सकते 2-4 घंटा। ब्रीथ इन से सांस भरेंगे, आउट। पैल्विक भी थोड़ा टिल्टेड है इनका। जैसे कि हम लोग देख रहे हैं, लेफ्ट लेग थोड़ा शॉर्टनिंग है। और हम यहाँ बाउंस चेक करते हैं। यहाँ दर्द कर रहा है। इधर का बाउंस इधर से करना है। ऐसा जॉइंट को हम लोग फिक्स कर रहे हैं अभी। बोथ साइड। थोड़ा सा इस पार्ट को हम लोग ट्रैक कर देंगे। ये आपका H1 का एरिया है और ये L3 का। L4, 5 को छोड़ देंगे। ये ट्रैक करेंगे इसे। 3 to 5 सेकंड होल्ड करेंगे, फिर रिलैक्स। 3 to 5 सेकंड होल्ड करेंगे, रिलैक्स। 3 to 5 सेकंड होल्ड करेंगे, फिर रिलैक्स। ओके, मेरे साइड मूव करेंगे सर। हाँ, मेरे साइड। और घूमने में बहुत दर्द। यहाँ जोर से बुलाइएगा उसके। उधर साइड मूव करना है, उल्टा साइड।
नी पेन भी होता है आपको? घुटने में दर्द होता है? ये इसमें हो ये हड्डी कट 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 करता, ये हड्डी, हाँ हाँ, ये कट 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 कर रहा। पटेला थोड़ा रिस्ट्रिक्ट है इनका, अप डाउन ठीक है, बायलैटरल थोड़ा रिस्ट्रिक्ट है। 5-6 महीना हो गया। हम लोग पटेला को थोड़ा अभी मोमेंट ओपन करेंगे, बायलैटरली पटेला को फिक्स करेंगे, रोटेट करेंगे, देन ये थंब से प्रेस कर देंगे। जैसे कि अब हम लोग देख सकते हैं ये बायलैटरली पटेला भी अब मूव हो रहा है इनका। पहले ये मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट था, लेकिन अब ये मूवमेंट क्लियर है। इस पटेले की मूवमेंट ठीक है, इसमें थोड़ा दर्द है। इसका मूवमेंट ठीक है। थोड़ा भी सर्वाइकल देखेंगे इनका। पीछे लेंगे। फिर बस ठीक है। C4-5 को भी मैनेजमेंट करेंगे हम। C7 को थोड़ा ट्रैक करेंगे हम लोग। ब्रीथ इन से सांस लेंगे, ब्रीथ आउट। टेंशन बहुत रहता। ओके, कल शूटिंग लेने के बाद कुछ हेडेक में चेंजिंग आया? चेंजिंग आया। दर्द करता।
उल्टा लेट जाएंगे सर। जी बताएंगे अभी कैसा फील हो रहा है आपको? अभी थोड़ा अच्छा लग रहा मुझे करने का बाद। करने का आगे बहुत दर्द था बदन में। हाँ हाँ। दर्द कल से 12-14 घंटा दर्द नहीं था। सुबह से दर्द चालू हुआ था, तो ये भी करने के बाद वो दर्द इंशाल्लाह ठीक हो गया। अभी ठीक में हमें अभी ठीक है? रुपया में 8 आना ठीक है। 8 आना ठीक है, हाँ 50%। 50%। अच्छा, तो और आप अपने यहाँ से किसी और पेशेंट को रिकमेंड करेंगे डॉक्टर? हाँ इंशाल्लाह ताला मैं ठीक होगा। मैं तो जाके करूँगा ही। मैं तो जाके करूँगा। बोला अच्छा हो गया, जाओ करके आ जाओ। दवा छोड़ के ट्रीटमेंट है ये तो। चलिए, मतलब आप इस ट्रीटमेंट से खुश हैं? हाँ बहुत खुश हैं हम। ये ट्रीटमेंट खाली बाहर में है, कलकत्ता में आपका ही है और कहीं नहीं है। ठीक है जी, थैंक यू। बहुत अच्छा लगा आपका ये ट्रीटमेंट देख के मुझे, और मुझे यहाँ भी रह के भी अच्छा मिला, और आप लोग का सबसे प्यार भी मिल गया, एक लगत हो गया बस। अच्छा अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। ओके, थैंक यू।